नमस्कार, मैं डॉक्टर रितिका गोयल, बच्चों के चेस्ट संबंधित बीमारियां, एलर्जी और स्लीप रिलेटेड इश्यूज की डॉक्टर हूँ। बहुत ही कॉमन टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, जो कि है बच्चों की खांसी। बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं जिनके पेरेंट्स बोलते हैं कि डॉक्टर साहब 1 महीने से खांसी ठीक ही नहीं हो रही। ये कभी सूखी होती है, कभी गीली खांसी होती है, बट ये पूरी तरीके से खांसी जा ही नहीं रही है। रात में सोते टाइम ये खांसी ज़्यादा परेशान करती है। सुबह उठते टाइम कुछ बच्चों को खांसी के बहुत सारे बाउट्स आते हैं, पर खांसी ठीक नहीं हो रही। हमने सारे उपचार कर लिए हैं, हमने नेबुलाइजेशन दी है, कॉफ सिरप्स दिए हैं, हमने इवन आयुर्वेद और होम्योपैथी भी किया है, बट ये कॉफ जा ही नहीं रहा जड़ से। ये तकलीफ काफ़ी कॉमन है। इन बच्चों में सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम जिसकी वजह से इस टाइप की खांसी हो रही है, वो है वायरल इन्फेक्शंस। एक बच्चे में वायरल इन्फेक्शन की खांसी 3 से 4 हफ्ते तक रह सकती है, स्पेशली अगर ये फ्लू की खांसी हो। कोविड के टाइम पे बच्चे घर पे थे और इतने सारे वायरसेस जो हमारे एनवायरनमेंट में रहते हैं उससे बचे हुए थे। बट जैसे ही ये कोविड पैंडमिक गया, बच्चों ने स्कूल जाना शुरू किया, ये अलग अलग टाइप के वायरल इन्फेक्शंस इन्हें होने लगे और इसलिए ये खांसी बढ़ती चली गई। दूसरा कारण खांसी का जो बहुत ही आम है बच्चों में, वो है एलर्जिक प्रॉब्लम, जिसकी वजह से नोज़ में और थ्रोट में एलर्जी होती है। इसमें क्या होता है, बच्चों की नाक जाम रहती है, नाक के पीछे लगातार बलगम बनती रहती है। ये बलगम धीरे धीरे नाक के पीछे से गले में आती है और गले को परेशान करती है, वहाँ पे इरिटेशन करती है, जिसकी वजह से खांसी होती है। इन बच्चों को यूजुअली रात में जब ये सोने जाते हैं, बेड पे लेटते हैं, तब ड्रिप होता है और इसको खांसी के झटके आते हैं। दूसरा, जब ये सुबह सो के उठते हैं तब एक बारी में बहुत ज़्यादा खांसी आती है, क्योंकि जितनी भी रात में बलगम इकट्ठी होती है यहाँ पे, वो इरिटेशन करती है। इस चीज़ को पोस्ट नेजल ड्रिप कहते हैं। ये भी एक बहुत कॉमन कारण है बच्चों की इस टाइप की खांसी का। तीसरा सबसे कॉमन कारण, स्पेशली हमारे दिल्ली शहर में जहाँ इतना पोल्यूशन है, वो है बच्चों का दमा या चाइल्डहुड एस्थमा। इसमें क्या होता है, दमे दमे की शिकायत जिन बच्चों को होती है, यूजुअली एक कोई ना किसी चीज़ से इन बच्चों को एलर्जी होती है, जिसकी वजह से जो सांस के रास्ते हैं वो हाइपर सेंसिटिव हो जाते हैं। छोटी मोटी सी वायरल इन्फेक्शन होगी, किसी भी चीज़ से एलर्जी होगी, वो कोई घास हो सकती है, कोई पोलन हो सकती है, कोई इंसेक्ट्स हो सकते हैं, किसी टाइप की फंगस या जो सीलन के ऊपर फफूंदी आती है वो हो सकती है, डस्ट माइट्स हो सकते हैं, धूल मिट्टी हो सकती है। इन सारी चीज़ों से ट्रिगर होता है रिएक्शन, जिससे हमारा जो सांस का रास्ता है ये ऐसे बंद हो जाता है और फिर बच्चे को खांसी होती है। जब हम इसको नेबुलाइजर या कॉफ सिरप्स वगैरह देते हैं, सांस का रास्ता खुल जाता है, खांसी थोड़े दिन के लिए सांस का रास्ता खुल जाती है, दोबारा आ जाती है। बहुत ही सरल एक और कारण है इस टाइप की खांसी का, जिसको कि प्रोट्रैक्टेड बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस कहते हैं। इसमें बच्चों को गीली खांसी होती है जो चलती ही रहती है और दवाइयाँ देने के बाद भी ठीक नहीं होती। इस केस में यूजुअली डॉक्टर 2 हफ्ते की एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करते हैं। इसमें एक छोटा सा कोई भी कीटाणु हो सकता है, बैक्टीरियल, जिसकी वजह से चेस्ट में इन्फेक्शन है, जो नॉर्मल टेस्ट में, ब्लड टेस्ट में और एक्सरे में डिटेक्ट नहीं होता, पता नहीं चल पाता। इसमें हम 2 हफ्ते की एंटीबायोटिक देते हैं और बच्चा एकदम ठीक हो जाता है। ये तो हो गए कुछ कॉमन, कुछ आम कारण इस टाइप की खांसी के। इससे बढ़कर थोड़े से और कारण भी हो सकते हैं लंबी खांसी के, जैसे कि कोई जेनेटिक प्रॉब्लम, कोई अंदरूनी प्रॉब्लम जिसकी वजह से सांस के रास्ते फूल जाते हैं, जिसको ब्रोंकिक्टेसिस कहते हैं, सिस्टिक फाइब्रोसिस कहते हैं, प्राइमरी सीलियरी डिस्काइनेसिया कहते हैं। ये सारे कारण जो हैं, ये भी बच्चों को लंबी गीली खांसी दे सकते हैं, बार बार निमोनिया दे सकते हैं। आजू बाजू में ऐसे बच्चे ज़रूर होंगे जिन्हें आपने देखा होगा, जिनकी खांसी 1 महीने तक लगी हुई है, बरकरार है। यदि ऐसा है तो आप एक
पीडियाट्रिक पल्मोनोलॉजिस्ट या बच्चों के चेस्ट स्पेशलिस्ट से ज़रूर मिलिए। थैंक यू।